أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إن لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. ناظرین اکرام السلام علیکم, میں ہوں عامر لیاقت حسین, میں پاکستان ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا سب سے بڑا چینل بول اور اس کی سکرین پر ایسے نہیں چلے گا. پروگرام کے آغاز میں سب سے پہلے میں 47 گھرانوں سے اظہار تعزیت کرتا ہوں, ان 47 گھرانوں سے جن کے چشم و چراغ آج پی آئی اے کی پرواز 661 کے حادثے میں جاں بحق ہو گئے. اللہ تعالیٰ سب کو غریق رحمت کرے, مغفرت فرمائے اور کروٹ کروٹ انہیں جنت نصیب کرے. میں سب کے لیے دعا گو, کیونکہ کوئی ایک مسافر یا دو مسافر اس میں جاں بحق نہیں ہوئے بلکہ 47 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. کہانی بہت خوفناک ہے. ابھی تک آپ تمام چینلز پر ایک رخ دیکھتے آئے ہیں اور وہ اسی رخ پر گفتگو کر رہے ہیں, لیکن کہانی بہت بھیانک ہے. یہ کہانی 1946 سے شروع ہوتی ہے جب اورینٹ ایئر ویز کا قیام عمل میں آیا, اور اورینٹ ایئر ویز 1955 میں اسے پی آئی اے کا نام دے دیا گیا, اور یہی سے تباہی, بربادی اور بدترین معیار کی ایک خوفناک کہانی کا آغاز ہوتا ہے. ناظرین محترم, 5 مئی 1965 میں پی آئی اے کی ایک پرواز PK-705 جو دہران سے قاہرہ جا رہی تھی, وہ منزل مقصود پر پہنچنے کے بجائے 121 مسافروں کے ساتھ ملک عدم پہنچ گئی. 8 دسمبر 1972 سے ایک اور کہانی شروع ہوتی ہے جب پی آئی اے کا فوکر F-27 فرینڈشپ مارک 600 گلگت ایئرپورٹ سے صبح 11:40 پر راولپنڈی کے لیے روانہ ہوا, لیکن وہ منزل مقصود پر پہنچنے سے قبل ہی برف سے ڈھکے پہاڑوں کے قریب واقع میدان نامی گاؤں میں گر کر تباہ ہو گیا اور 31 مسافر جاں بحق ہو گئے. پاک فوج کے جوانوں نے برفانی پہاڑوں پر بکھری ناشوں کو اکٹھا کیا اور یہ پی آئی اے کا پہلا حادثہ تھا, کہا یہی جاتا ہے. لیکن 28 مئی 1973, جبکہ میں آپ کو 65 کا حادثہ بتا چکا ہوں, لیکن یہ کہتے ہیں کہ 72 کو پہلا حادثہ ہوا. پہلا جھوٹ تو پی آئی اے کا یہی ہے, لیکن 28 مئی 1973 پی آئی اے کا ایک اور فوکر تیار, فوکر F-27 فرینڈشپ مارک 200 جو کراچی, ملتان, لائل پور, جو فیصل آباد ہے, لاہور کے لیے, یعنی یہ تینوں شہر تھے, چاروں شہر تھے, روانہ ہوا اور وہ 42 مسافروں کی موت بن سکتا تھا, لیکن درختوں کے درمیان رن وے جو 800 میٹر دور تھا, کریش لینڈنگ کے باعث طیارہ تو ہمیشہ کے لیے تباہ ہو گیا, لیکن اللہ کا کرم رہا کہ مسافر محفوظ رہے. 5 جولائی 1975 کو بوئنگ 707-373C تباہ ہوا, کیونکہ ایک دھماکہ خیز ڈیوائس اس طیارے کے اندر لگی ہوئی تھی, لیکن اس طیارے میں کوئی سوار نہیں تھا, کوئی موجود نہیں تھا, اور یہ گراؤنڈ پر ہی تباہ ہو گیا. 16 دسمبر 1978 کی صبح 8:10 پر پی آئی اے کا فوک F-227 فرینڈشپ مارک 200 آزمائشی پرواز کے دوران سینٹرل آرڈیننس ڈپو CDO جو کراچی کے نزدیک ہے وہاں گر کر تباہ ہو گیا. تباہی کی وجہ طیارے کے دونوں انجنوں میں خرابی بتائی گئی اور حادثے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے. اس کے بعد جب نومبر کی 26 تاریخ آئی, اور یہ سن 1957 تھا, جب رات کے 2:04 پر 1969 سے 4 منٹ پر پی آئی اے کا بوئنگ 707-340C کی پرواز PK-740 رات گئے 1:29 پر روانہ ہوئی, لیکن 1:47 پر مسافروں کے کیبن میں آگ لگ گئی اور یوں 156 مسافر لقمہ اجل بن گئے. 1981 کے شروع ہوتے ہی جنوری کی 8 تاریخ کو پی آئی اے کا بوئنگ 720-047B پرواز نمبر PK-320
रवाना तो कराची से कोयटा के लिए हुई थी, लेकिन 72 मुसाफिरों की जिंदगी जाते जाते बची और तैयारा हंगामी लैंडिंग के बायस हमेशा के लिए नाकारा हो गया। 2 नवंबर 1981 को ही 8:36 पर पीआईए का तैयारा मैकडनल डगलस DC-10-30 जो कराची एयरपोर्ट के हैंगर में खड़ा था उसमें आग लग गई और नामोनिशान मिट गया। 5 जून 1981 को एक बार फिर पीआईए का तैयारा फोकर 27 फ्रेंडशिप मार्क 600 जो गिलगित एयरपोर्ट से आजमाइशी प्रवास के लिए टेक ऑफ करते ही 3 अफराद की अलमनाक मौत के साथ तारीख का हिस्सा बन गया। 15 सितंबर 1985 पीआईए का एक और तैयारा डी हेविलैंड कैनेडा DHC-6 ट्विन ऑटर 300 एयरक्राफ्ट इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर खड़ा था कि बुरे मौसम शदीद सर्द हवाओं और नमी को बर्दाश्त नहीं कर सका और वहीं से अपने हादसों के शिकार दीगर पीआईए के तैयारों से जा मिला। 4 फरवरी 1986 पीआईए का बोइंग तैयारा PK-300 और तैयारे का नाम था 747-282B जो कराची से इस्लामाबाद के लिए रवाना हुआ था वो क्रू के भूल जाने के सबब के लैंडिंग से कबल लैंडिंग गियर भी खोलना थे क्रैश लैंडिंग के वजह से हमेशा के लिए नाकारा हो गया, लेकिन बैली लैंडिंग की वजह से 264 मुसाफिर मुजजाना तौर पर बच गए और कुछ को मामूली जख्म आए। लेकिन अक्टूबर की 23 तारीख थी 1986 सुबह 8:49 ये है फोकर F-27 फ्रेंडशिप मार्क 500 परवाज नंबर PK-672 लाहौर से पेशावर के लिए रवाना हुई PIA फ्लाइट 272 ये सितंबर 1992 काठमांडू एयरपोर्ट पर लैंडिंग के दौरान तबाह हो गया जिसके नतीजे में 167 अफराद जिंदगी से हाथ धो बैठे और जिस तैयारे का मैं आपसे जिक्र किया था इससे पहले वो पीआईए की फ्लाइट 404 थी जो दिसंबर 25 अगस्त को गायब हो गई और उसमें 54 मुसाफिर सवार थे जिनका आज तक पता नहीं चल सका। दास्तान अभी बाकी है क्योंकि दास्तान आज तक पहुंचनी है। यह पीआईए की तारीख में आपको बता रहा हूं, यह है पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस और इसको हर दौर में हर हुकूमत ने लूटा तबाह किया बर्बाद किया और पीआईए के लोगों ने भी इसको लूटा और आज पीआईए एक ऐसा इदारा बन चुका है जो अवाम का खुआ है अवाम का गोश्त खा रहा है। लेकिन आगे की कहानी क्या है एक वक्फे के बाद मैं आपको बताऊंगा, कुछ माहिरीन भी मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर होंगे, लेकिन कहानी बहुत खौफनाक है जो आगे मैं आपको बताने वाला हूं। एक वक्फे के बाद हाजिर होते हैं क्योंकि ऐसे नहीं चलेगा। नाज़रीन मोहतरम, कहानी अभी खत्म नहीं हुई है, मैं आपको पीआईए की एक और फ्लाइट की तरफ लिए चलता हूं। यह है 668 ये मुल्तान से लाहौर जा रही थी 10 जुलाई 2006 45 मुसाफिर लुकमे अजल बन गए और इस जहाज का इंजन 40 साल पुराना था और सिर्फ पीआईए नहीं बल्कि भोजा एयरलाइन और ये भोजा की एयर फ्लाइट थी 213 जो कि 28 अप्रैल 2012 को कराची से इस्लामाबाद के लिए रवाना हुई थी बदतरीन हादसे का शिकार हुई 127 अफराद अपनी जिंदगियां गंवा बैठे। फिर शाहिद खाकान अब्बासी साहब की जो नवाज शरीफ साहब के नूर नजर हैं और उनकी काबीना का हिस्सा हैं, जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब उनकी एयरलाइन एयर ब्लू फ्लाइट 202 जो कि 28 जुलाई 2010 ईस्वी में कराची से इस्लामाबाद के लिए रवाना हुई थी 152 मुसाफिरों को लेकर खाकस्तर हो गई और नामोनिशान मिट गया और आज हादसे का शिकार होने वाला पीआईए का तैयारा ATR-42-500 परवाज नंबर 661 जो कि 47 अफराद को लेकर लुकमय अजल बन गया 4:40 पर यह हादसा हुआ और इस हादसे में जो नुमाया नाम नजर आए हैं हमें जो अब हमारे दरमियान नहीं रहे उनमें कैप्टन साले जंजुआ ये जहाज चला रहे थे यानी कि पायलट थे ये, इनके साथ को पायलट थे अहमद जंजुआ साहब एयर होस्टेस सदर फारूक अस्मा आदिल एयर इंजीनियर आसिम वकास दो एयर गार्ड्स जुनेद जमशेद और DC चित्राल जनाब उसामा वराइच अपने अहले खाना के साथ महवे परवास थे जिनकी रूह अब परवास कर चुकी है जबकि 3 गैर मुल्की और 2 ऑस्ट्रिया और 1 चीन का बाशिंदा भी जहाज में सवार थे यानी 2 ऑस्ट्रिया के थे और 1 चीन का बाशिंदा था।
ये एक नाकारा तैयारा था और इससे पहले 2007 में स्कर्दू से इस्लामाबाद जाते हुए इस तैयारे को हादसा पेश आया था, बल्कि शिकार होते होते रह गया था और आज 4:40 पर इसका एक इंजन नाकारा हुआ और ये चित्राल की पहाड़ियों में गिरकर तबाह हो गया। एक भी मुसाफिर अब तक की ताजा तरीन इत्तला के मुताबिक बकैद हयात नहीं है, बल्कि नाशे तक शनाख्त के काबिल नहीं है। किसी नाश को शनाख्त नहीं किया जा सकता। इमदादी कार्रवाइयां करने सबसे पहले फौज के जवान पहुंचे, उनके हेलीकॉप्टर्स पहुंचे जो हवेलिया का इलाका है और वहां पर मकामी बाशिंदों के चेहरों पर हवाइयां उड़ रही थी। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर आरिफ अली अब्बासी साहब मौजूद हैं, फिर मैं आपको कुछ और बताऊंगा, लेकिन आरिफ अब्बासी साहब से हम पूछेंगे कि ये जो ATR 4-500 तैयारा है, क्या ये परवास के काबिल अब था? क्योंकि मेरी इत्तला के मुताबिक इसे 9.5 साल हो चुके थे और इसका जो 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 इसका परवास का वक्त मुकर्रर है वो 10 बरस का है मेरी नाकिस मालूमात के मुताबिक, लेकिन आरिफ अली अब्बासी साहब हमें वजाहत से बयान फरमाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे भाई साहब, खैरियत से आप? फाइन थैंक यू। भाई साहब, ये तैयारा जो था ATR 4-500, ये पहले भी किसी हादसे का शिकार होते होते रह गया था और जो आज ये वाकया पेश आया, क्या फरमाइएगा? देखिए, आप तैयारे को ब्लेम नहीं कर सकते इसके अंदर, मैं आपसे एग्री कर रहा हूँ, बहुत बड़ी ट्रेजेडी हुई है। मगर जहाज जो होते हैं ना और स्पेयर पार्ट्स जो होते हैं वो कभी पुराने नहीं होते, उनका उनकी एक लाइफ होती है जिस तरह आप कह रहे हैं, और वो लाइफ के बाद उसको पार्ट को अगर वो रिपेयरेबल भी हो सकता है मगर आप उसको रिप्लेस कर देते हैं। हमारे पास मेंटेनेंस डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट आ रही है बाजी साहब, जिसमें हमें ये बताया गया है कि इस तैयारी की मेंटेनेंस सही तरह से नहीं हो रही थी, क्योंकि ये पहले तो यही तो आपको बता रहा हूँ जी कि जब उसका टाइम खत्म हो जाता है और वो रिपेयरेबल भी होता है तो वो रिपेयर नहीं किया जाता, वो रिप्लेस किया जाता है। तो रिप्लेस नहीं किया ना, तो इसका मतलब ये तैयारा जो है ये तो ना आपको पता ना मुझे पता। मैं जो आपको मेंटेनेंस डिपार्टमेंट की रिपोर्ट बता रहा हूँ जो मेरे पास मौजूद है, उन्होंने कहा है मेंटेनेंस डिपार्टमेंट तो PI का हुआ ना, जाहिर है रिपोर्ट है मेरे पास। PI का रिपोर्ट जो है वो PI की जो रिपोर्ट है वो पूरी तफसील से छपेगी अलॉन्ग विद सिविल एविएशन, और वो छपने के बाद उसको छुपाना नहीं चाहिए, उसको जाके दुनिया का एक इंजन खराब था। अब्बासी साहब, आपको ये बात भी इससे भी आप इत्तेफाक नहीं करेंगे? ये एक इंजन खराब था या नहीं था ये तो मैं तो इसके ऊपर कमेंट नहीं कर सकता ना साहब, इसलिए कि मैं तो वहां नहीं बैठा हूँ। अगर एक इंजन खराब हो, अगर मैं एक मफरूजा है, अगर मफरूजा ले लेते हैं ना, मफरूजा ले लेते हैं, अगर एक इंजन खराब है और उसकी मेंटेनेंस भी सही नहीं हो रही और 9.5 साल हो चुके हैं उसको, 10 साल उसकी परवास की जो है उम्र है, जो एक्सपायरी डेट उसकी होती है एक तरीके से यूं कह लेते हैं हम, तो क्या आधे साल यानी 6 महीने पहले उसको या तो रिपेयर करा लें या रिप्लेस कर दें, ऐसा नहीं हो सकता था भाई साहब? ये इसको कहते हैं रोटेबल्स और रिप्लेसेबल्स। जी, रोटेबल्स वो होते हैं और वो होते हैं जो जिनको आपको चेंज करना ही होता है, अगर वो खराब भी हो और रिपेयर हो सके फिर भी आपको चेंज करना पड़ता है, और वो बाजे वो जो है ना वो उनकी जो देखभाल है उसकी जो मेंटेनेंस जो आप कर रहे हैं वो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट। अच्छा चलिए, हम सवाल बदल देते हैं, मैं आपसे एक अमूमी सवाल पूछता हूँ, क्या PIA में तैयारों की मेंटेनेंस, आप तो तजुर्बाकार आदमी हैं और आपसे हम बड़ी रहनुमाई हासिल करेंगे, क्या PIA में तैयारों की मेंटेनेंस मयार के मुताबिक होती है अब्बासी साहब? ये इसी के ऊपर तो मैं आपसे कमेंट कर रहा हूँ कि ये आप और हम बैठ के बाहर से नहीं कह सकते जब तक रिपोर्ट पूरी डिटेल में मतलब ना। अभी तक जितने PIA के तैयारे गिरे हैं, आपको ये तो पता होगा कि दुनिया में इतने तैयारे किसी एक एयरलाइन के नहीं गिरे जितने PIA के गिरे हैं, और आप फरमा रहे हैं कि उसकी फिर भी मेंटेनेंस अच्छी होती है उन तैयारों की? नहीं, मैं नहीं फरमा रहा कि मेंटेनेंस अच्छी होती है। मेंटेनेंस का ये जैस्मिन मंजूर तैयारे में गई थी, उन्होंने हाथ में सीट उठा ली थी उसकी, तैयारी में हाथ में आ गई थी। जी, ये जब तक आप उसको मेंटेनेंस को ठीक से देखेंगे नहीं, आप PIA बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट एयरलाइन है दुनिया की। अच्छा, और उसको खराब कर दिया गया है। एयरलाइन थी, उसको खराब कर दिया है नहीं अब्बासी साहब, थी, उसको खराब कर दिया गया है। अब्बासी साहब करेक्ट कर ले, है नहीं थी, मैं क्या कह रहा हूँ आप सुन नहीं रहे भाई, एयरलाइन थी, पहले इंपॉर्टेंट एयरलाइन थी, है नहीं ना जी,
तो इसको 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 रिपेयर करने इसको इसको ठीक करना तो इंसान नहीं फेल है ना। और इंसान के अंदर ये होता है कि अगर आप देखें कि 100 एक्सीडेंट्स के अंदर 97% जो होते हैं वो ह्यूमन एरर की वजह से होते हैं। ये सारा ह्यूमन एरर हमारे यहाँ आ गया है, मतलब वजारत लेकर पायलटों तक सब ह्यूमन एरर हमारे पास है मौजूद। अनफॉर्चुनेटली आपको याद होगा कि ये नॉर्दर्न एरियाज में ये भी हुआ है कि एक पायलट जो है वो रिस्पॉन्सिबल था बड़ी गलत लैंडिंग के लिए और उसको फिर से जहाज पायलट तो आपका ऐसा भी था। आरिफ अली दीजिए आपके मतलब की बात कह रहा हूँ जी मैं जी कही। वो जो फ्लाइट थी वो उसके ऊपर गया और फिर वापस ही नहीं आया और आज तक ना तो फोकर मिला है। तो ये कॉम्प्रोमाइज है ना, ये कॉम्प्रोमाइज ये एयरलाइन की बिजनेस के अंदर नहीं कर सकते। सही, बिल्कुल ठीक। आप इंसानी इंसान की जिंदगी से डील कर रहे हैं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब। भी आइए कि एक पायलट ऐसे भी थे कि जिनको चौधरी शुजात साहब इसकी गवाही दे देंगे, उनसे पूछा जा सकता है, चौधरी परवेज इलाही साहब से पूछा जा सकता है। भी आइए कि एक पायलट ऐसे भी थे जो रोज़े रसूल में शराब पी के दाखिल हो गए थे और वहां से सऊदी हुकाम ने उनको बाहर निकाला था और उसके बाद रोज़े रसूल के अंदर उनको जाने नहीं दिया गया था। ये पीआईए के परवाज लेकर गए थे जब चौधरी शुजात साहब निगरान वज़ीर आज़म थे, वो गवाही दे सकते हैं। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद हाजिर होंगे क्योंकि ऐसे नहीं चले। तो ऐन इसी वक्त पीआईए के चेयरमैन प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं सबसे पहले तो कि प्राइम मिनिस्टर यानी पाकिस्तान के वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बुध को, कब तारीख याद रखिएगा, बुध को, आज क्या है, आज क्या है, आज क्या है, आज बुध है, तो बुध को यानी बुध को यानी आज, मेरा गौर से सुनिएगा जो बात आपसे कहने जा रहा हूं। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने बुध को आजम सहगल साहब को पीआईए का चेयरमैन नामजद किया है। किसको? आजम सहगल को। कब? बुध को आजम सहगल को पीआईए का चेयरमैन नामजद किया है। बुध आज है, आज नामजद किया है और उनकी नामजदगी के बाद आजम सहगल साहब जो कि अब नामजद हो गए हैं पीआईए के चेयरमैन, आज नामजद हुए वो आज। लेकिन अब आप उनकी गुफ्तगू सुनिए, आज आए हैं वो लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कि मैं सिर्फ उनके अल्फाज बता रहा हूं, बाकी तो अल्लाह खैर चल रहा है, मैं आपको अल्फाज बता रहा हूं, आज आए वो आज, आज ये याद रखिएगा। फरमाते हैं कि हर 500 घंटे के बाद तैयारे का मुआयना किया जाता है। आजम सहगल साहब आए हुए, उन्हें भी 24 घंटे नहीं हुए लेकिन 500 घंटे के बाद तैयारे का मुआयना किया जाता है। उन्होंने फरमाया कि हादसे की तहकीकात में इंटरनेशनल एजेंसियां शामिल होंगी। ये अभी जो आज नामजद किए गए, हमारे पास 11 ATR तैयारे हैं और ये काबिले एतमाद तैयारे हैं, ये काबिले परवाज होंगे, काबिले एतमाद नहीं होते, काबिले एतमाद इंसान होते हैं, तैयारे काबिले एतमाद नहीं होते, तो ये काबिले एतमाद तैयारे हैं, ये इन्होंने फरमाया है। फिर फरमाते हैं कि मेजर कॉल के बाद देखते देखते तैयारा रेडार से गायब हो गया। और फिर फरमाते हैं कि कीमती जानों की जिया पर पीआईए समेत सबको अफसोस है। फिर फरमाते हैं हम तस्लीम करते हैं, जहाज हमारा था, बड़ी मेहरबानी आपकी, आपने तस्लीम किया भाई कि जहाज आपका था। फिर फरमाते हैं मुसाफिर भी हमारे, नहीं मुसाफिर आपके नहीं थे, मुसाफिर अपने घर वालों के थे जिनके घरों में इस वक्त सफे मातम बिछी हुई है, जहां बच्चे रो रहे हैं, जहां बेवाएं तड़प रही हैं, जहां आंसुओं की बरखा बरस रही है, जहां पर चूड़ियां टूट रही हैं, जहां पर स्वयं की तैयारियां हो रही हैं, जहां पर नाशों को शनाख्त के लिए DNA के जरिए से उनका पता चलाया जाएगा क्योंकि कोई भी नाश शनाख्त के काबिल नहीं है। लेकिन आप फरमाते हैं कि तमाम नाशें कल तक पहुंचा दी जाएंगी। कितनी बड़ी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं आप आजम सहगल साहब, आप कितनी बड़ी जिम्मेदारी अदा कर रहे हैं। एयर ट्रैफिक अब भी सबसे ज्यादा महफूज समझा जाता है। फिर फरमाते हैं कि जहाज में कोई खराबी नहीं थी, आप आज अपॉइंट हुए, क्या होगा मेरे वतन का, आज आप अपॉइंट हुए और आप कह रहे हैं कि जहाज में कोई खराबी नहीं थी। आप एक हफ्ता तो लेते, एक हफ्ता तो कम से कम लेते, चेक तो करते, आपने तो आज ही बोलना शुरू कर दिया। फिर फरमाते हैं कि हादसे के शिकार जहाज का सर मत पकड़ लेना नाज़रीन, हादसे के शिकार जहाज का 1 माह कबल चेकअप किया गया था, ये आज अपॉइंट हुए, 1 माह कबल हादसे के जहाज शिकार का चेकअप किया गया था। फिर फरमाते हैं इनकी जुमले में आपको बयान कर रहा हूं, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कर रहा, कल तक सारी नाशें जो मैंने बताया इस्लामाबाद पहुंचा दी जाएंगी। ATR एक फ्रांसीसी कंपनी का बना हुआ तैयारा है, ATR तैयारे की मैन्युफैक्चरिंग में
कोई खराबी नहीं है, ये सब आजम सेगल साहब कह रहे हैं। हादसे में इंसानी गलती का कोई इम्कान नजर ही नहीं आता, हादसे में इंसानी गलती का कोई इम्कान नजर ही नहीं आता। ब्लैक बॉक्स मिल गया है और SIB को भिजवाएंगे। फिर फरमाते हैं कि कानून के मुताबिक तमाम मुसाफिरों के लवाइकीन को मुआवजा दिया जाएगा, ये तो आपकी आदत है हुकूमत की पुरानी। फिर फरमाते हैं कि दोबारा इन्होंने फरमाया कि तहकीकात में FIA का कोई किरदार नहीं होगा। आजम सेगल साहब के बारे में मैं आपको बता दूं, आजम सेगल साहब की बड़ी करीबी रिश्तेदारी है डॉन वालों से, डॉन सिरिल अल्मेडा, पाकिस्तान के खिलाफ स्टोरी, वजीर आजम हाउस से तरदीद, प्लांटेड स्टोरी, डॉन अखबार, आजम सेगल, आज नॉमिनेशन, आज इतना बड़ा बयान, PIA के तैयारे में कोई खराबी नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं, आजाद जराए के मुताबिक दुनिया की 10 बदतरीन एयरलाइंस में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस शामिल है, लेकिन PIA के तैयारों में कोई खराबी नहीं। जितने PIA के तैयारे 5 साल में गिरे हैं, इतने तैयारे किसी और एयरलाइन के नहीं गिरे, लेकिन PIA के तैयारों में कोई खराबी नहीं। हमारे बेहतरीन लोग चले गए आज पाकिस्तान से और आप मुआवजा देने की बात कर रहे हैं। आप हमसे मुआवजा लें, पाकिस्तान से चले जाएं, आप लोग हमसे मुआवजा ले लें, आप कितने पैसे चाहिए, आप पाकिस्तान से चले जाएं। आप लाशों को आप, मैंने यही कहा भाई कि सहगल साहब नए अपॉइंट हुए, यही कहा भाई मैंने, आप लाशों को बेच रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि हम मुआवजा देंगे, आप इस तरह गुफ्तगू करेंगे। यहां 47 घरों में सफेद मातम बिछी हुई है, यहां लोग मर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम लाशें कल तक भिजवा देंगे। कैसे भिजवाएंगे, टुकड़े जमा करके ताबूतों में? आपको पता है किसका क्या टुकड़ा है? जहाज जल गया है, खाकस्तर हो गया है, कोई लाश काबिले शनाख्त नहीं है और आप कह रहे हैं हम लाश भिजवा देंगे? आप कौन से मजाक कर रहे हैं? आप आज तो अपॉइंट हुए और आप आज कितनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। मेरे साथ इसमें मौलाना हसन जफर नकवी साहब है, वो सुन रहे होंगे मेरी गुफ्तगू। आज एक शख्स अपॉइंट होता है, नॉमिनेट होता है, और आज वो कह रहा है, PIA की पूरी तारीख बता रहे हो, हसन जफर नकवी साहब। वालेकुम सलाम जी, क्या फरमाइएगा हसन जफर साहब, सुन रहे होंगे आप सारी गुफ्तगू। सबसे पहले तो जाहिर है कि हर जान कीमती थी, चाहे वो सारी मासूम हस्ती से होगी, किसी माँ का कलेजा थी, पायलट हो, उसके सवार बच्चे, औरतें, और फिर जाहिर है कि बैनुल अफ़ग़ानी शोहरत याफ्ता हमारे नाथखां भी है, और जाहिर दीनी शख्सियत भी जिन्हें जमशेद साहब जैसी हस्ती भी उसमें थे। अभी आप मुझे ये बताइए आजम सेगल साहब, ये बताइए मुझे, आजम सेगल साहब ने आज ही नॉमिनेट हुए हैं और आज ही वो ये बयान कर रहे हैं कि PIA की कारकर्दगी बड़ी अच्छी है। मैं ताज़ियत पेश करना चाह रहा था, पुरसा मैं अर्ज करूँ कि उनको अपॉइंट ही इसीलिए किया गया। मैं आपको खुलासा बता देता हूँ जरा सा, इस हुकूमत ने मेरिट ये रखी हुई है कि जो जितना ज्यादा बोल सकता है और बकवास कर सकता है, उन सब बकवासियों को इन्होंने अपॉइंट किया हुआ है। आप पनामा केस से उठा के इस PIA के केस तक देख लें, ये छांट छांट के इनकी मेरिट ये है कि जितने बदतमीज, बदतहजीब और जिस तरह आंखों में आंखें डालकर झूठ बोल के ढिटाई के साथ झूठ जितना ज्यादा बोल सकता है, वो इनकी आंखों का प्यारा होता है, इनका राज दुलारा होता है, इनका लाडला होता है। ये मजाक कर रहे हैं हमारी कौम के साथ। मैं आपको बता रहा हूं कि मुझे उस चैनल का नाम नहीं याद है, लेकिन इस हादसे के बाद उस चैनल ने ये खबर दी थी कि इंजीनियर ने चतराल में मना किया था कि ये फ्लाइट उड़ने के काबिल, ये जहाज ATR उड़ने के काबिल नहीं है देख लें, मगर सिविल एविएशन ने उसको उगाया जबरदस्ती। तो वो इंजीनियर कह चुके थे कि ये इसमें खामी है, इसको नहीं फ्लाई करें, इसको जहाज को ना उड़ाएं। लेकिन मैंने अर्ज किया कि इन्हें छांट के वो रखे हुए कि बातों में, डॉक्टर साहब माजरत के साथ मैं आपसे कहूंगा कि आप भी इनसे नहीं जीत सकते, यकीन जानिए। सही फरमा रहे हैं, कल आपका भी रिकॉर्ड लगा रहे होंगे दूसरे चैनल से बैठ के, आप देखेगा कि कितने निकलेंगे इनके बोलने वाले, और फिर उनको बोलने की तनख्वाह मिल रही है। जितना झूठ बोल सकते हैं, जितना कौम पे जुल्म कर सकते हैं, जितने हमारी इतनी कीमती जाने चले गई मासूम बच्चों की, मैंने कहा ना कि वो सब के सब हमारा, मैं दिल की गहराइयों से अल्लाह गवाह है कि मैं दिल की गहराई से ये बात करूँ कि कितने सदमे से हम सब दोचार हैं। और ये इन्हें बोलने वाले रखे हैं, आप किसी को भी लेंगे वो इतना बोलेगा कि आपको अपने पर शक होने लगेगा कि कहीं मैं तो गलत बात नहीं कर रहा हूँ। वो इतनी सफाई और झटाई के साथ झूठ बोलते चले जाते हैं, इनकी एक ही मेरिट है। लिहाजा PIA से लेके कहीं भी आप चले जाइए, वजीर मशीर, आप जो लाना चैनल देखिए, आपको ये जुमला कैसा लगता है? बहसियत एक आलिम दीन मैं ये जुमला आपके सामने अगर रखूं कि कल तक सारी लाशें भिजवा दी जाएंगी,
आप ये मैंने कहा ना कि मजाक है, ये जख्मों पे मरहम रखने के बजाय जख्मों पे ये नमक छिड़क रहे हैं कि इनके लिए जानों की हुस्त कहाँ है। माली टाउन हो, क्वेटा हो, पारा चनार हो, कराची हो, गिरती रहे लाशें। लेकिन मैं ये जानता हूँ कि अल्लाह जुल्म की रस्सी दराज जरूर करता है, मगर जब खींचता है ना तो फिर इनको छुपने की जगह नहीं मिलेगी। अल्लाह ये भी समझा दे, आप एक इंतहाई बालिग नजर शख्सियत है, मैं आपसे सीखता हूँ, मुझे आप ये भी समझा दें इन दो स्टेटमेंट्स में, मुझे समझा दें, मेरी समझ में नहीं आ रहा। वो कहते हैं कि ATR तैयारी के मैन्युफैक्चरिंग में कोई खराबी नहीं है, और फिर कहते हैं कि हादसे में इंसानी गलती का भी कोई इम्कान नहीं है। तो क्या हुआ था फिर बीच में, कौन आ गया, क्या जिनों का बादशाह बीच में से घुस गया था? ना तैयारा खराब है, ना इंसानी गलती है, तो फिर हुआ क्या, मुझे समझाया सर। ये यही कहना चाहेंगे, आखिर में देखिएगा वो बेचारे मरहूम पायलट की, क्योंकि अब तो जिंदा नहीं है दुनिया में, बेचारा है नहीं, सारा उसके ऊपर मलबा लाद देंगे माजी की तरह, से पायलट की गलती भी जान छूट जाएगी, उनकी भी जान छूट जाएगी, मैन्युफैक्चरिंग वालों की भी जान छूट जाएगी, और तहकीक का बाप भी बंद हो जाएगा। जैसा लियाकत अली खान के कत्ल से लेकर आज तक सारे बाप बंद होते रहे, ये बाप भी बंद हो जाएगा। थोड़े दिनों के बाद सबका गुस्सा ठंडा हो जाएगा, जज्बात ठंडे हो जाएंगे, और उनको चेक दे दिए जाएंगे, कुछ को पकड़ा दिए जाएंगे, और वही मैंने अर्ज किया कि वो सारा उस मरहूम के ऊपर डाल दिया जाएगा बेचारा पायलट के ऊपर, और बात ये बंद हो जाएगा। तो भाई बहुत शुक्रिया, बिल्कुल आप सही बात कही है कि यही होगा, यही आप जो फरमा रहे हैं, चेक पकड़ा दिए जाएंगे, बात खत्म हो जाएगी। आज थोड़ा हम भी ज्यादा जज्बाती हैं, और लोग भी जज्बाती हैं, कुछ दिनों बाद लोग वाकया भूल जाएंगे, बिल्कुल सब चीजें खत्म हो जाएंगी। बात आप सही कह रहे हैं, लेकिन जो ये चल रहा है ना, अब ऐसे नहीं चलेगा, अब बात तो होगी। मुझे ये कॉन्ट्रडिक्शन बयान में नजर आ रही है। मैं फिर नाज़रीन इकराम आपको बताना चाहता हूं, PIA का चेयरमैन यानी आजम सेगल साहब, वो आज नॉमिनेट हुए हैं, और आज नॉमिनेशन के बाद उन्होंने जिस तरह गुफ्तगू की है, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जरूर ब्रीफिंग दी जाती है, बट आप ब्रीफिंग लेंगे, इतना बड़ा हादसा हो गया, आप पहले कुछ तहकीकात तो कर लें, कुछ चीजें कहने से पहले। आपने तो पहले ही फैसला सुना दिया कि ATR यानी कि मैन्युफैक्चरिंग में कोई खराबी नहीं है। जब आप ये फैसला सुना रहे हैं तो फिर तहकीकात किस बात की कर रहे हैं आप, किस बात की कर रहे हैं? फिर साफ कहिए कि हम कातिल हैं 47 अफराद के, नवाज हुकूमत कातिल है 47 अफराद के, नवाज शरीफ हुकूमत के सर पर यह कत्ल जाता है, फिर कह दीजिए साहब, क्योंकि आप कह रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग में कोई खराबी नहीं है, इंसानी गलती का कोई इम्कान नहीं है, लाशें हम पहुंचा देंगे, मुआवजा हम दे देंगे, तैयारा हमारा था, लोग हमारे थे, ये क्या बात कर रहे हैं आप? ये कोई तरीकेकार होता है? ये आप पैसे देंगे, ये जुनैद जमशेद को पैसे देंगे, ये उसामा बड़ाई साहब को पैसे देंगे, एयर होस्टेस के घरों में, उनके घरों में आप जाइए तो सही, जरा जाके तो देखिए, और ये मत पूछ लीजिएगा कि हादसे के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं आप, ये मत पूछेगा, देखिए जाके जरूर देखिए कि उनके घरों में इस वक्त क्या आलम है। हो सकता है जो एयर होस्टेस हैं इस हादसे में जहां बाक हुई हो, वो शायद किसी मजबूरी की वजह से अपने घर की हिफाजत करती हो, शायद उनके घर में कोई बूढ़ा बाप मौजूद हो, शायद उनका कोई भाई ना हो और वो एयर होस्टेस से घर चलाती हो, शायद जो कैप्टन जंजुआ थे और को पायलट जंजुआ साहब थे, शायद वो भी अपने छोटे छोटे बच्चों के कफील हो। आप तो बहुत आराम से कह रहे हैं, ब्लैक बॉक्स भी मिल गया आपको, वो भी अभी गया नहीं है, लेकिन आपने पहले ही फैसला सुना दिया है। कैसे चेयरमैन है आप? क्योंकि आपका ताल्लुक डॉन से है, डॉन खानदान से है, तो लिहाजा आपसे तो इसी गुफ्तगू की उम्मीद है। और आप ये नॉमिनेशन जो आपकी हुई है, आप जानते हैं कि किस वजह से आपकी हुई है, और अगर आप नहीं जानते तो फिर पूरी हम कहानी भी आपके सामने रख देंगे, अंबर सेगल से लेकर आजम सेगल तक का सफर हम सब बता देंगे। लेकिन आप कौम के साथ मजाक मत कीजिए, वैसे भी दिन बहुत थोड़े रह गए, पता नहीं किसका कब बुलावा आ जाए, कब कौन चला जाए, कुछ नहीं पता। क्या पता था आज 4:40 पर कि कौन कौन आज रुखसत हो जाएगा? किसी को खबर थी? यानी आप थोड़ी देर के लिए सोचिए कि तख्त पर बैठे ही हूं जैसे उतरना ही नहीं है, तो कब क्या हो जाए, किस वक्त क्या वक्त बदल जाए, गुफ्तगू करते वक्त ये सोचिए कि 47 खानदानों की बद्दुआएं भी आपको लग सकती हैं, क्योंकि उनके अब्बू जंजुआ, बहने सायरा, बकास, जुनेद जमशेद, दीगर जितने अफराद हैं उसामा बड़ाई, ये अब वापस घर वालों को नहीं मिल सकते, और जब नहीं मिल सकते तो उनके घर वालों के पास सिवाय आहों के और कुछ नहीं है, सिर्फ आहों के सिवा और कुछ नहीं है। आहें, सिस्कियां, तकलीफें,
आंसू और आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जख्मों पर नमक छिड़कने का काम अंजाम दे रही है। आजम सहगल साहब, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का वक्त नहीं था, ये गलती तस्लीम करने का वक्त था, ये वक्त था ये कहने का कि पीआईए तबाह हो चुका है। ये वो पीआईए है कि जो फलस्तीन के मौकिफ के खिलाफ इसराइल की हिमायत में तैयारा फराम करता है, अगर आपको याद हो, और उसके बारे में बताइए, वो है एयरबस 310 जो पीआईए इंतजामिया ने, वो भी बता देता हूं, पीआईए इंतजामिया ने एक एयरबस है 310, ये तो आपने दिए फलस्तीनियों के मौकिफ के खिलाफ इसराइल की हिमायत में बनने वाली फिल्म के लिए, लेकिन आपने 12 दिसंबर को बोली खुलने से पहले ही करोड़ों रुपए मालियत का तैयारा 57 लाख रुपए में जर्मनी को बेच दिया। आप कहते हैं पीआईए अच्छी एयरलाइन है, पीआईए दुनिया की बदतरीन एयरलाइंस में से एक है और बदतरीन रैंकिंग के हिसाब से 10वें नंबर पर। आपने करोड़ों रुपए का तैयारा जर्मनी को बेच दिया 57 लाख रुपए में, इसका जवाब भी तो दे दीजिए। आज आपकी नॉमिनेशन हुई है और इसका जवाब भी तो दें कि मुसाफिरों के लिए आपने नाकारा तैयारी रखे जिनका इंजन खराब है, और नवाज शरीफ साहब के लिए बोइंग 777 हर वक्त तैयार रहता है जिसमें अनवाओ इकसाम के खाने चुन दिए जाते हैं, तमाम सहूलियात उनमें मौजूद हैं और चाको चौबंद अमला चंद घंटों के नोटिस पर आ जाता है। ये कौम कहां जाए मुझे ये बता दीजिए, किधर जाकर इतिजाज करे? शर्मिंदगी आपको होती नहीं है, शर्म आपको आती नहीं है, इजहार तासुफ आप कर नहीं सकते, गलती आप तस्लीम कर नहीं सकते, लेकिन सीना तान कर झूठ बोलना आप सबको आता है, शुरू से लेकर आखिर तक झूठ, सिर्फ झूठ, मुकम्मल झूठ। ये 47 अफराद, इनके घरों में कभी जाकर देखिए, आप तो भी बहुत सुकून से आजम सहगल साहब बैठे, और हो सकता है डॉन में आप मेरे खिलाफ कोई स्टोरी भी छापे, जरूर छापिए, जरूर छापिए, मैं तो आदि हो चुका हूं अपने खिलाफ स्टोरीज के छपने का, जरूर छापिए। लेकिन मैं आपको ये बता देना चाहता हूं, मैं रहूं या ना रहूं ये पाकिस्तान तो रहेगा, लेकिन कुछ लोग हैं जो ये सब कुछ देख रहे हैं, और जो लोग देख रहे हैं वो कुछ अरसे तक ही देखेंगे, बहुत अरसे तक देखा नहीं जाएगा और देखना भी नहीं चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान बचाना है, और पाकिस्तान बचाना है चोरों से, गुंडों से, डाकुओं से, लुटेरों से। पीआईए एयरलाइन को तबाह कर दिया। जैस्मिन मंजूर हमारी साथी सहाफी है, कॉलीग है, उन्होंने सीट पकड़ी वो हाथ में आ गई, जहां बैग रखे जाते हैं वह चूहे घूम रहे हैं, कानों के अंदर से ऐसे कीड़े निकल रहे हैं, और आप कह रहे हैं पीआईए बेहतरीन एयरलाइन है। आजम सहगल साहब, अब तो बेहतरीन डॉन अखबार भी नहीं रहा है, तो पीआईए कहां से बेहतरीन एयरलाइन? थोड़ा ख्याल करें, इस मुल्क और कौम पर रहम करें। 47 अफराद का खून, बेगुनाह खून, यानी नागहानी मौत का शिकार हुए, ये बेगुनाहों का खून है, और इसका हिसाब इसी हुकूमत को देना होगा। एपीएस के बच्चों के खून का हिसाब इसी हुकूमत को देना होगा, और बहुत सारे खून हैं, बहुत सारे कत्ल हैं जो इनके सरों पर हैं, और अब ये 47 मुसाफिर भी इसमें शामिल हो गए। और याद रखिए, याद रखिएगा, आजम सहगल साहब, शायद आपने हदीसें ना पढ़ी हो, शायद आप अहादीस से मुबारका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाकिफ ना हो, लेकिन मुसाफिर की दुआ बड़ी खतरनाक होती है। अगर किसी मुसाफिर ने मरने से पहले आपको बददुआ दी हो, क्योंकि हमें नहीं पता कि जहाज के अंदर क्या हुआ था, हमें नहीं पता आखिरी लम्हात क्या थे, हमें नहीं पता कि आखिरी वक्त में किसने क्या कहा होगा, हो सकता है कलमा तैयबा पढ़ाओ, हो सकता है अपने किसी प्यारे को याद किया हो सकता है कि वॉलेट में से किसी की तस्वीर निकाल कर देखी हो कि मैं अब इससे नहीं मिल सकता, और हो सकता है कि मरते वक्त उसने हुकूमत को बददुआ दी हो। ख्याल कीजिएगा, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि अब ऐसे नहीं चलेगा।